हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज़ सुगंधा शर्मा और आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जब आप कैबिन क्रू बनने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे जो मेडिकल एग्जाम होता है उसमें कौन कौन से टेस्ट होते हैं और इसका क्या पूरा प्रोसेस होता है। सो वी आर गोइंग टू डिस्कस एवरीथिंग इन डिटेल। लेट्स गेट स्टार्टेड। फर्स्ट ऑफ ऑल, डिफरेंट कंपनीज में डिफरेंट नंबर ऑफ मिनिमम स्टेजेस होते हैं। ये जो स्टेजेस हैं ये 3 से 5 वेरी कर सकते हैं, यानी मिनिमम 3 स्टेजेस होते हैं एयरलाइंस में इंटरव्यू के और मैक्सिमम 5 होते हैं, जिसमें रिटन एग्जाम हो सकता है या पर्सनल इंटरव्यू हो सकता है या HR इंटरव्यू हो सकता है, ग्रुप इंट्रोडक्शन, GD, इस तरह के राउंड्स होते हैं। सभी एयरलाइंस में डिफरेंट होता है। जो लास्ट राउंड होता है ये मोस्टली कंपनी के किसी सीनियर पर्सन के साथ होता है, जैसे HR मैनेजर के साथ, VP के साथ, MD के साथ। अगर वो अप्रूव कर देते हैं आपको तो कंपनी आपको मेडिकल के लिए भेजती है ना। और मेडिकल का प्रोसेस सबसे पहले ये होता है कि जब आपने लास्ट स्टेज क्लियर कर लिया है तभी आपको मेडिकल अपॉइंट किया जाता है। सेकंड, जो एयरलाइंस होती हैं इनके कुछ हॉस्पिटल्स के साथ टाई अप होते हैं, तो जब भी ये कैंडिडेट्स को सेलेक्ट करती हैं तो उनको ये मेडिकल के लिए नॉर्मली उसी हॉस्पिटल्स में भेजती हैं। अगर आपकी सिटी में इनका कोई टाइप वाला हॉस्पिटल है तो ये वो वाला हॉस्पिटल आपको प्रोवाइड कर देंगे। अदरवाइज़ अगर आपके सिटी में नहीं है तो दे विल प्रोवाइड यू अ लिस्ट ऑफ द हॉस्पिटल्स कि आप इनमें से किसी से करा सकते हैं। बट वो एयरलाइंस के चॉइस का ही हॉस्पिटल होगा। आप पर्सनल अपना मेडिकल करा के नहीं ला सकते। सेकंड, कुछ एयरलाइंस हैं जो पे करती हैं कैंडिडेट्स को मेडिकल कराने के लिए, लेकिन मेडिकल से पहले तक ये डिसाइडेड नहीं है कि आप सेलेक्ट होंगे कि नहीं, क्योंकि हो सकता है आप मेडिकल आउट हो जाएं। तो दैट इज़ वाई एयरलाइंस डोंट वांट टू स्पेंड ऑन अ कैंडिडेट जो मे बी उनका फ्यूचर एम्प्लॉय ना हो। इसलिए मोस्ट ऑफ द टाइम्स आपको मेडिकल के लिए खुद पे करना पड़ता है। इसका खर्चा 3,000 से 5,000 के बीच में आता है। तो अगर आप फर्स्ट या सेकंड स्टेज भी क्लियर कर चुके हैं देन प्लीज़ बेयर दिस थिंग इन माइंड कि इतना खर्चा भी आपको आ सकता है अगर आप लास्ट स्टेज तक क्लियर कर लेते हैं। सो बी प्रिपेयर्ड। नेक्स्ट, या तो एयरलाइंस आपको खुद अपॉइंटमेंट देती हैं, यानी कि किस डेट को जाना है और किस टाइम पे जाना है, या फिर वो आपको सिर्फ हॉस्पिटल की डिटेल्स से देती हैं। आपको हॉस्पिटल से बात करके खुद अपने लिए अपॉइंटमेंट फिक्स करना होता है। ओके, सो एयरलाइंस आपको ऐसे एक शीट टाइप की प्रोवाइड करेंगे जिसमें 7-8 पेजेस होंगे। फर्स्ट पेज पे आपकी पूरी डिटेल्स होंगी जो आपने एयरलाइंस को प्रोवाइड की है। जब आप 2-3 स्टेजेस के बाद जब फॉर्म भरते हो उस फॉर्म में आप जो डिटेल्स प्रोवाइड करते हो वो सब उसमें, नॉट ऑल ऑफ देम, कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स होंगी जिसमें पता होगा कि किस पर्सन का मेडिकल हो रहा है। और पीछे के जो पेजेस होंगे उसमें टेस्ट कौन से हैं और उसकी क्या वैल्यूज़ आई उसके लिए ब्लैंक छूटा होगा ताकि जो डॉक्टर्स हैं उनको भर पाएँ और लास्ट में जो मेडिकल रिपोर्ट है ये एयरलाइंस के पास आ पाए। अगेन दिस कैन वेरी एयरलाइन टू एयरलाइन बट मोस्ट ऑफ द एयरलाइंस फॉलो दिस ओनली। अपॉइंटमेंट फिक्स होने के बाद या तो आपको हॉस्पिटल खुद कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस देगा, अगर नहीं देता है तो प्लीज़ आस्क देम कि मेरा सो एंड सो को इंटरव्यू है तो क्या कोई स्पेशल इंस्ट्रक्शंस है, जैसे क्या मुझे खाली पेट आना है या मुझे कुछ खा के आना है या एनीथिंग लाइक दैट, क्योंकि वहाँ पे कुछ ऐसे टेस्ट होते हैं जो खाली पेट परफॉर्म होने होते हैं तो उनसे पूछना ज़रूरी है। अगर वो खुद से नहीं बताते हैं तो आप प्लीज़ पूछ लेना, मोस्ट ऑफ द टाइम्स वो नहीं बताते हैं। फिर जो भी उनकी इंस्ट्रक्शंस होंगी जैसे खाली पेट आना है या सुबह कुछ खा के आना है या सो एंड सो वट एवर देयर इज़ कि पूरी नींद लेके आना है, आपको वो सारी इंस्ट्रक्शंस फॉलो करनी है, वरना जो रीडिंग्स हैं वो एबनॉर्मल आ सकती हैं विच कैन लीड टू टेम्पररी अनफिट, क्योंकि 3 कैटेगरीज होती हैं, फिट, टेम्पररी अनफिट और परमानेंट अनफिट। तो उसमें आपका टेम्पररी अनफिट आ सकता है अगर रीडिंग थोड़ी सी ऊपर नीचे हो जाती है, तो जिसके बाद आपको फिर से मेडिकल कराना होगा। इसलिए इट्स बेटर कि आप जो भी इंस्ट्रक्शंस उन्होंने बताई हैं वो कम्प्लीटली फॉलो करें। इसके बाद आपके 7 से 8 टेस्ट होते हैं। नॉर्मली लोग बोलते हैं 7 टेस्ट, पर मैंने इसको 8 में इसलिए डिवाइड किया है क्योंकि मैंने इसमें ईयर टेस्ट यानी आपका जो सुनने की पावर वाला जो टेस्ट है और ENT है उन दोनों को अलग अलग रखा है, बिकॉज दोनों अलग अलग डिपार्टमेंट में होते हैं। अगर उन दोनों को एक कर दिया जाए तो 7 टेस्ट होते हैं, अदरवाइज देयर आर 8 टेस्ट। सो स्टार्टिंग विद सबसे पहला जो टेस्ट होता है ये होता है BMI चेक। यानी अगर आपको लगता है कि BMI पहले ही चेक हो चुका था, जो बहुत सारी एयरलाइंस कर लेती हैं, और अगर आप BMI पास कर लेते हो तो अब मैं आराम से खा पी सकता हूँ या मैं कितना भी वज़न बढ़ा सकती हूँ, तो ऐसा नहीं होता है क्योंकि मेडिकल के दिन फिर से आपका BMI होता है। इनफैक्ट दैट इज़ योर फर्स्ट टेस्ट, इसमें आपका हाइट और वेट मेजर किया जाता है। सो हाइट में फॉर गर्ल्स जो मिनिमम हाइट है, डिफरेंट एयरलाइंस का डिफरेंट क्राइटेरिया है, बट इट्स समवेयर बिटवीन 155 सेंटीमीटर्स टू 157 सेंटीमीटर्स। यानी लड़कियों की हाइट कम से कम कैबिन क्रू बनने के लिए या तो 155 सेंटीमीटर होनी चाहिए, जो एयरलाइंस कम हाइट भी एक्सेप्ट कर लेती हैं, या ज़्यादातर एयरलाइंस 157 सेंटीमीटर्स लेती हैं। बॉयज़ के लिए मिनिमम हाइट
170 सेंटीमीटर्स होनी चाहिए। इसके बाद जो आपका वेट है वो आपकी बॉडी के हाइट के अकॉर्डिंग होना चाहिए, जिसको BMI या बॉडी मास इंडेक्स कहते हैं। BMI पे आई हैव मेड अ सेपरेट वीडियो जिसमें मैंने आपको BMI कैलकुलेट करके दिखाया, यू कैन वॉच दैट। BMI की जो वैल्यू है फॉर गर्ल्स शुड बी 18 to 22, फॉर बॉयज शुड बी 18 to 25। सेकेंड टेस्ट होता है आई टेस्ट, जिसमें फर्दर 2 टेस्ट होते हैं। पहला होता है आपके आंखों की पावर चेक की जाती है, यानी इस तरह का एक इंस्ट्रूमेंट होता है, उसमें लाइंस जो खिंची होती हैं आपको पढ़ना होता है एक सर्टेन डिस्टेंस पे बैठ के, लेटर्स पढ़ने होते हैं कि फर्स्ट लाइन में क्या लिखा है, सेकंड लाइन में क्या लिखा है, थर्ड में क्या लिखा है, फोर्थ में, लाइक दैट। सो वन थिंग आई वांट टू मेक क्लियर कि आप चश्मा नहीं लगा सकते हैं, लेकिन कैबिन क्रू बनने के लिए आप आई लेंस का यूज़ कर सकते हैं, पावर वाले आई लेंस का। सो देयर इज़ नो प्रॉब्लम इन दैट, यू डोंट नीड परफेक्ट 6x6 साइज़। 6x6 साइज़ का मतलब होता है कि जो 6 लाइन्स होती हैं, आप पूरी 6 लाइन्स अगर पढ़ सकते हैं तो दिस इज़ 6x6 आई साइट, ओके। और सेकेंड टेस्ट होता है आपका कलर ब्लाइंडनेस का टेस्ट। तो कलर ब्लाइंडनेस में 2 तरह के चार्ट होते हैं। अगर आप चाहते हैं मैं कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट पे एक वीडियो बनाऊं ताकि आप वीडियो देखकर ही बता पाओ कि आपको कलर ब्लाइंडनेस है कि नहीं, देन प्लीज़ लेट मी नो इन द कमेंट्स, आई विल डेफिनेटली मेक अ वीडियो ऑन द सेम चार्ट जो DGCA फॉलो करता है या जो कैबिन क्रू के सिलेक्शन के टाइम पे मेडिकल टेस्ट में फॉलो किया जाता है, उसी चार्ट पे आई विल मेक अ वीडियो। थर्ड टेस्ट होता है आपका ईयर टेस्ट, जिसमें आपके कानों के सुनने की क्षमता को टेस्ट किया जाता है, जिसको हम ऑडियोग्राम टेस्ट भी कहते हैं। उसमें हेडफोन टाइप का एक डिवाइस होता है, या तो वो 1 by 1 दोनों कानों पे टेस्ट करेंगे और उसके बाद फिर दोनों कानों पे एक साथ लगा के टेस्ट करेंगे, या फिर वो दोनों में एक साथ ही करेंगे। तो अगेन एज आई टोल्ड यू कि डिफरेंट एयरलाइंस जो हैं डिफरेंट तरीके से फॉलो करती हैं। तो मोस्टली क्या होता है, आपके एक कान पे पहले साउंड आपको सुनाया जाता है, डिफरेंट फ्रीक्वेंसी के साउंड होते हैं। दे वांट टू मेक श्योर कि आप कम फ्रीक्वेंसी पे भी सुन सकते हैं और ज़्यादा फ्रीक्वेंसी पे भी, तो फ्रीक्वेंसी चेंज कर करके साउंड्स सुनाए। जैसे मान लीजिए आपको कोई नंबर सुनाया जाएगा और आपको बताना है कि आपको कौन सा नंबर सुनाई दिया। कई बार जो आवाज़ है वो इतनी स्लो आती है जैसे आपके कान में कोई विस्पर कर रहा हो, और आपके जो कान हैं वो बहुत तेज़ होने चाहिए उस आवाज़ को सुनने के लिए। तो कम फ्रीक्वेंसी, ज़्यादा फ्रीक्वेंसी, आप सभी फ्रीक्वेंसी की आवाज़ों को सुन पाओ। और जहाँ पे आप नहीं सुन पाते हो या फिर नंबर गलत बताते हो या फिर बताते हो कि आपको कोई आवाज़ नहीं आई, तो वहाँ पे वो रीडिंग्स को नोट करते हैं। सो आप अपना ईयर वैक्स जो है वो क्लीन करवा के जाएँ, इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। द सेम इज टेस्टेड फॉर द अदर ईयर, दोनों कानों की रीडिंग्स ली जाती हैं। टेस्ट 4 होता है आपका ENT टेस्ट, यानी आपका आई, नोज़ और थ्रोट का टेस्ट, जिसमें नॉर्मल जो फंक्शंस है वो चेक किए जाते हैं। दिस हैज़ टू डू नथिंग विद योर आई पावर या योर सूंघने की कोई पावर वगैरह नहीं। आपका जो ENT का कनेक्शन होता है वो पूरा सही है कि नहीं, बस ये चेक किया जाता है। तो टेस्ट 5 में होता है आपका ब्लड टेस्ट, जिसमें फर्दर बहुत सारे टेस्ट होते हैं। यानी आपका एक्चुअली ब्लड लिया जाएगा, लेकिन मल्टीपल टाइम्स लिया जाएगा डिफरेंट टेस्ट के लिए, जिनमें से फर्स्ट होता है RH फैक्टर का टेस्ट, सेकंड होता है आपका क्या ब्लड ग्रुप है उसका टेस्ट, और थर्ड होता है HB-TC-DC टेस्ट। HB मीन्स हीमोग्लोबिन काउंट टेस्ट, जिसमें आपके ब्लड में RBCs की यानी रेड ब्लड सेल्स का क्या नंबर है वो चेक किया जाता है, उसकी रीडिंग ली जाती है। TC होता है टोटल काउंट टेस्ट, जिसमें आपके ब्लड में वाइट ब्लड सेल्स का क्या नंबर है वो चेक किया जाता है। DC होता है डिफरेंशियल काउंट, यानी आपको कोई इम्यूनिटी डिजीज़ तो नहीं है, जैसे आपको ल्यूकोमिया तो नहीं है, या कोई इन्फेक्शन या किसी तरह का इन्फ्लेमेशन या कोई भी इम्यूनिटी डिसऑर्डर, ये आपका टेस्ट ब्लड टेस्ट के थ्रू किया जाता है। टेस्ट 6 होता है यूरिन टेस्ट, जिसमें आपको अपना यूरिन का सैंपल देना होता है, और उसमें वो नॉर्मल शुगर लेवल्स, प्रोटीन लेवल्स चेक करते हैं टू चेक इफ़ यू हैव डायबिटीज़ और नॉट, और यू हैव नॉर्मल किडनी फंक्शनिंग और नॉट। सो यूरिन टेस्ट में यही नॉर्मल चीज़ें चेक होती हैं। टेस्ट 7 होता है आपका रेडियोलॉजी टेस्ट, जिसमें आपके 4 एक्सरे लिए जाते हैं आपके चेस्ट एंड साइनस के, टू चेक कि आपके जो रेस्पिरेटरी सिस्टम हैं वो नॉर्मल हैं कि नहीं। रेडियोलॉजी टेस्ट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट टेस्ट। आपके जो एक्सरे की रीडिंग है, ऑल द टेस्ट आर इंपॉर्टेंट, बट दिस इज especially very important because as a cabin crew what you are doing different from the other jobs is that you are at a height of 35,000 feet from the ground. So जो एयर प्रेशर है, ऑल्दो कैबिन के अंदर का प्रेशर जो है ये मेंटेन किया जाता है, लेकिन फिर भी आप एक बहुत लॉन्ग टर्म पे ऑलमोस्ट एवरी सेकेंड डे, एवरी थर्ड डे यू आर फ्लाइंग। सो दिस इज चेक्ड कि यू आर फिट फॉर फ्लाइंग और नॉट। टेस्ट 8 या जो लास्ट टेस्ट है ये होता है ECG टेस्ट, यानी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम टेस्ट। इसमें चेक किया जाता है कि आपकी जो हार्ट बीट है उसकी फ्रीक्वेंसी नॉर्मल है कि नहीं, यानी आपकी जो हार्ट बीट है उसको काउंट किया जाता है, आपका ब्लड प्रेशर भी चेक किया जाता है, और आपकी कोई आर्टरीज तो ब्लॉक नहीं है ये भी चेक किया जाता है। सो इन सभी मेडिकल टेस्ट में ये ऑलमोस्ट 1 दिन के अंदर ही ख़त्म हो जाते हैं। कई हॉस्पिटल्स आपको 2 दिन बुलाएंगे, लेकिन
मोस्ट ऑफ द हॉस्पिटल्स टू फिनिश दिस इन 1 डे. अगर आपका टेस्ट एक ही दिन में खत्म होगा देन ट्रस्ट मी यू आर गोइंग टू स्पेंड 7 to 8 आवर्स देयर इन द हॉस्पिटल. कम से कम 6 घंटे तो आपके वहाँ पे लगेंगे ही. और मोर ओवर डिपेंड करेगा कि हॉस्पिटल का जो फ्लो है वो कितना अच्छा है, यानी 2 टेस्ट के बीच में वो कितना टाइम ले रहे हैं, कितनी देर आपको वेटिंग में रखा गया है या आपको वेट करना पड़ा. आई होप दिस वीडियो वॉज हेल्पफुल फॉर यू. इफ इट वॉज देन प्लीज गिव इट अ थम्स अप. सब्सक्राइब टू दिस channel for more education content. If you have any video requests then you can ask me in the comments. Thank you so much for watching and take care.